الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا وإمامنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وقال الله تعالى في مقام آخر يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا صدق الله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد میرے محترم بزرگوں دوستو عزیز ساتھیوں اس وقت کی اس بابرکت مجلس میں آپ حضرات کے سامنے قرآن پاک کی ایک مختصر سی آیت پاک تلاوت کی ہے اس آیت پاک کی روشنی میں چند اہم اور ضروری باتیں عرض کرنے کا ارادہ ہے اللہ رب العزت سے دعا فرمائے کہ اللہ ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اس وقت جو آیت میں نے آپ حضرات کے سامنے پڑھی ہے اس آیت پاک میں اللہ تبارک و تعالی نے بڑے خاص مضمون کی جانب توجہ دلائی ہے اور یہاں ان آیات میں جو مضمون اللہ نے بیان فرمایا آپ کو حیرت ہوگی کہ اللہ کے احکامات بعض تو وہ ہیں جو عام بندوں کو دیے جاتے ہیں بعض وہ احکام ہیں جو خاص بندوں کو عطا فرمائے جاتے ہیں تو اللہ نے بعض احکام الگ رکھے ہیں ہر حکم کا الگ مقام اور مرتبہ ہے ان آیات میں اللہ نے جو حکم عطا فرمایا وہ حکم اتنا عظیم الشان ہے اتنا عظیم الشان ہے کہ اللہ نے اس حکم کا مخاطب سب سے پہلے اپنے رسولوں کو بنایا اور اس کے بعد میں عام انسانوں کو بنایا اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ اے رسولو یا ایہا الرسولو اے رسولو کیا عمل کرنا ہے فرمایا یا ایہا الرسولو کلوا من الطیبات بہت جامع نصیحت ہے فرما رہے ہیں اللہ تعالیٰ اے رسولو اے پیغمبرو پاکیزہ اور حلال روزی کھایا کرو وَعْمَلُوا صَالِحًا اور نیک کام کیا کرو تو یہاں پر اللہ نے امت کو خطاب نہیں فرمایا سب سے پہلے پیغمبروں کو خطاب فرمایا اور اللہ نے دنیا والوں کو بتایا کہ جو حکم دیا جا رہا ہے وہ اتنا عظیم الشان ہے اتنا عظیم الشان کہ سب سے پہلے مخاطب اس کے خود پیغمبر اور رسول ہے کلوا من الطیبات واعملوا صالحا پاکیزہ کھاؤ اور نیک کام کرو دوسری جگہ اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا یا ایہا الذین آمنوا لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل فرمایا اے ایمان والو آپس میں ایک دوسرے کا مال غلط طریقے پہ نہ کھایا کرو غلط طریقے سے دوسرے کا مال استعمال نہ کرو
تو ایک آیت پاک میں پیغمبروں کو خطاب کیا جا رہا ہے کہ پاکیزہ مال کھاؤ، نیک کام کرو، اور دوسری جگہ اللہ تبارک و تعالی تمام ایمان والوں کو خطاب فرما رہے کہ اے ایمان والوں، اگر تمہارا ایمان کامل اور مکمل ہے تو آپس میں ایک دوسرے کا مال صحیح طریقے پہ استعمال کرو، غلط طریقے پہ ہرگز نہ چھوو. حرام مال کی نحوست بہت خطرناک ہوتی ہے اور حلال مال کی برکات بے شمار ہوا کرتی. کتنی نحوست رکھی ہے اللہ تبارک و تعالی نے حرام کے اندر. آپ حضرات غور فرمائیں، اللہ کے پیغمبر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث پاک کے اندر بیان فرمائے کہ جس آدمی کے پیٹ میں حرام لقمہ گیا اور حرام لقمہ، حرام چیز اس کے پیٹ کے اندر داخل ہو گئی، پیٹ کے اندر حرام چلا جائے یا پیٹ کے اوپر حرام آ جائے، یعنی لباس چاہے حرام آ گیا، لباس حرام ہے، کھانا حرام ہے، فرمایا حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ ایک بندہ اللہ کا سفر میں جاتا ہے اور سفر میں جانے کے بعد میں سفر کی حالت ہے اور سفر میں پراگندہ بال ہے، بال بکھرے پڑے، دھول مٹی کے اندر گرد آلود ہو رہا ہے اور پریشان حال ہے، اس کیفیت کے اندر اللہ تبارک و تعالی کے سامنے ہاتھ پھیلا کر کے دعائیں مانگ رہا ہے. آپ غور فرمائیں، سفر میں ہونا دعا کی قبولیت کا ذریعہ ہے، پریشان حال ہونا دعا کی قبولیت کا ذریعہ ہے. وہ آدمی سفر میں بھی ہے، پریشان حال بھی ہے اور پراگندہ بال بھی ہے، سب کچھ ہو رہا ہے اور رو کر کے گڑ گڑا کے اللہ سے دعائیں بھی مانگ رہا ہے، یا اللہ میری یہ ضرورت، میری یہ ضرورت، یا اللہ میری مغفرت، میری مغفرت، اللہ کے سامنے رو رہا ہے. اللہ کی طرف سے کیا جواب آتا ہے؟ سرور دو عالم جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ کی طرف سے جواب آتا ہے، یا عبدی، اے میرے پیارے بندے، انا یستجاب لک، بندے تیری دعا کیسے قبول کروں، وطعامہ حرام ولباسہ حرام، کہ میرے بندے تو رو بھی رہا ہے میرے سامنے، گڑ گڑا بھی رہا ہے، سفر کی حالت میں بھی ہے، پریشان حال بھی ہے، لیکن تیرے بدن کے اوپر جو لباس اور جو چیتڑے پڑے ہوئے، یہ حرام طریقے کے کمایا ہوا لباس ہے، تیرے پیٹ کے اندر جو لقمہ گیا ہے وہ حرام طریقے پہ گیا ہے، بندے میں تیری دعا نہیں قبول کر سکتا، چاہے جتنا بھی رو کر کے دعا مانگ لے. رد کر دی جاتی ہے اللہ کے یہاں پر دعا. سب سے بڑی نحوست کہ جس کے بدن پہ ذرا سا حرام لباس آیا، چاہے حرام ٹوپی بھی لگا لی، کسی کی مار کر کے، چورا کر کے، پیسے دیے بغیر لے کر کے ٹوپی لگا لی، اللہ کے نبی نے فرمایا جب تک بدن کے اوپر رہے گی اللہ ایک دعا نہیں قبول فرمائے گا. چلائیں اللہ کے سامنے چاہے جتنا، گڑ گڑا لے آدمی چاہے جتنا، لیکن جب تک حرام کو نہیں لات مارے گا اللہ تبارک تعالی دعاؤں کو قبول نہیں فرمائے. سب سے پہلی چیز، بہت ڈرنا چاہیے ہمیں اور آپ کو، جائزہ لینا چاہیے اپنی زندگی کا کہ ہم اور آپ ان عملوں میں مبتلا تو نہیں ہو رہے کہیں سے. ابھی میں مثالیں بھی دوں گا کہ ہمارے یہاں حرام کہاں کہاں سے آ رہا ہے. ہم تو خالی حرام یہی سوچتے ہیں کہ آدمی نے سود کا کام کر لیا، رشوت کا کام کر لیا اور سودی کاروبار کرنے کے اندر مشغول ہو گیا، خالی بس حرام یہی ہے. حرام کہاں کہاں سے آ رہا ہے ہماری زندگیوں میں، اس کی مثالیں ابھی میں دوں گا. پہلے اس کی نحوست بتلا رہا ہوں کہ میرے نبی نے فرمایا کہ بندہ ہر طرح سے دعا کی قبولیت کی کیفیت میں ہوتا ہے، لیکن صرف اس کے بدن پہ حرام لباس ہے، پیٹ کے اندر حرام لقمہ ہے، اللہ اس کی دعاؤں کو قبول نہیں فرمایا کرتا. ساری دعائیں کینسل اللہ کی طرف سے. آگے دیکھیے اللہ کے نبی نے کیا فرمایا،
दूसरी हदीस पाक के अंदर अल्लाह के नबी फरमाते, पहली सजा तो हराम पेट में जाने के बाद में ये मिली कि दुआएं कबूल होना बंद हो गई, दुआ की कबूलियत का सिलसिला रुक गया। दूसरी सजा क्या मिलती है, जरा दूसरी सजा सुने। फरमाया अल्लाह के पैगंबर अलैहिस्सलाम ने कि दूसरी सजा उस आदमी को अल्लाह ये आता फरमाएंगे कि जिस आदमी ने कोई हराम लिबास पहना और लिबास जो उसने बनाया फरमाया 10 दिरहम के अंदर बनाया। हुजूर मिसाल देकर के समझा रहे, लिबास 10 दिरहम के अंदर बनाया और 9 दिरहम उसने अपनी मेहनत मजदूरी की कमाई से हासिल कर लिए, 9 दिरहम। लेकिन 1 दिरहम जो उसने लिबास के अंदर डाला फरमाया हुजूर अलैहिस्सलाम ने कि वह हराम तरीके पे आया हुआ था, कपड़ा खरीदने में 1 रुपया उसका हराम का चला गया, 1000 रुपए का सूट लिया, 900 रुपए मेहनत के डाले और 100 रुपए हराम आमदनी के डाल दिए। मेरे पैगंबर ने फरमाया कि अल्लाह जब तक ये लिबास उसके बदन के ऊपर है अल्लाह कोई नमाज उसकी कबूल नहीं फरमाएगा, 1 नमाज भी अल्लाह के यहाँ कबूल नहीं होगी। जब तक ये लिबास उसके बदन के ऊपर रहेगा अल्लाह के यहाँ से सारी इबादतें कैंसिल कर दी जाएंगी। ये हराम पहनकर अल्लाह का बंदा बन के दिखा रहे, अल्लाह ने तो इजाजत दे दी थी कि नहीं है लिबास बगैर लिबास के नमाज पढ़ ले, लेकिन हराम इस्तेमाल करने की इजाजत नहीं थी। ये कैसे अल्लाह का बंदा बन रहा है कि हराम लिबास पहन के अल्लाह को सजदे कर रहा है। हराम चीज इस्तेमाल करना नमाज नहीं सिखाती हमें और आपको, कबूल नहीं होगी नमाज। आगे फरमाया मेरे पैगंबर ने कि जिस आदमी के पेट के अंदर 1 लुकमा हराम का गया लम तुक्बल सलातुहू 40 यौमन, अल्लाह तबारक व तआला लगातार 40 दिन तक एक भी नमाज नहीं कबूल फरमाए। 1 हराम लुकमा अगर चला गया पेट के अंदर, बेचैन रहते हैं हम और आप दावतों के लिए कि बस दावत हो जाए कहीं और मैं पहुंच जाऊं वहां पर किसी भी तरह, कहां से पैसा आ रहा है उस आदमी के यहां में कोई टेंशन नहीं, तहकीक की कोई जरूरत नहीं, उसका जरिया है आमदनी क्या है, होता रहे कुछ भी होता रहे हमारी तो दावत की, हम क्यों मुर्गा बिरयानी छोड़ दें, दीवाने हुए फिर रहे हम और आप चिकन बिरयानी के पीछे और अपनी इबादतें और एक एक महीना और 40-40 दिन की मेहनतें सारी की सारी जाय कर रहे हैं क्योंकि अल्लाह के यहां कबूल नहीं हो रही हराम रुकमी की वजह से। हर दावत में जाने से पहले जायजा लिया करें कि इसकी आमदनी कैसी है, इसका कमाना कैसा है, इसका खाना हलाल है या नहीं है, इसके यहाँ हराम तो नहीं है। जब हर तरह से दिल को तसल्ली हो तब दावत को कबूल करें और जाएं, और अगर हराम बात की वहां पे वो महसूस हो जाए लात मारे ऐसी दावत को, हमें और आपको अपनी इबादतें थोड़ी ना जाय कर दी। क्या फर्क पड़ता है 2 वक्त की अगर बिरयानी रह जाएगी हमारी, लेकिन कम से कम अल्लाह के यहां तो मर्दूद नहीं होंगे हम और आप, अल्लाह के यहां तो नहीं बाहर निकाले जाएंगे। तो इस कदर सख्त मामला, और फरमाया अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने कि हराम रोजी पेट के अंदर गई उससे जो गोश्त बनेगा और जो बदन में खून बनेगा अल्लाह के नबी फरमाते फन्नारु अवला बी, कि ये गोश्त सबसे ज्यादा हकदार है कि इसे दोजख में पकाया जाए। फन्नारु अवला बी, ये मेरे नबी का जुमला है, फन्नारु अवला बी। सूदी कारोबार करने वाले और इधर उधर से 2 नंबर के काम करने वाले, उनके यहां दावत हो रही है, इनविटेशन आ रहा है, हम हाथ धो धो करके बिस्मिल्ला पढ़ के जाके वहां पे बिरयानियां खा रहे, वहां पे बोटियां खा रहे, बोटियों पे लड़ाइयां कर रहे हैं कि मेरी प्लेट में बोटी नहीं है, 2 बोटियां ला के दो, चढ़ा ले बोटी चर्बी अपने बदन पे चाहे जितनी ज्यादा। फरमाया फन्नारु अवला बी, ये जो बोटियां बदन के अंदर जा रही है और इन बोटियों से जो चर्बी बदन के ऊपर आ रही है इसका ठिकाना जहन्नम होगा, और ये सारी की सारी चर्बी और गोश्त जहन्नम के अंदर दाखिल किया जाएगा। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का बड़ा अजीब जुमला है।
गौर करना चाहिए मेरे मुसलमान भाइयों कि हम और आप क्या चीज अपने पेट के अंदर दाखिल कर रहे हैं और क्या लेकर के जा रहे हैं, कहीं ये हमारी अल्लाह की आप पकड़ का जरिया ना बन जाए, इबादतों के जाय होने का जरिया ना बन जाए। वैसे ही बड़ी मुख्तसर सी इबादतें, बड़े मुख्तसर से हमारे आमाल हैं, अगर हमने और आपने इस तरह से उनको जाय कर दिया तो अल्लाह रहम करे कि फिर हमारे पास क्या बचेगा, क्या चीज बाकी रह जाएगी हमारे पास। तो ये दूसरी सजा बयान फरमाई कि जिस आदमी के पेट के अंदर हराम चला गया, अल्लाह तबारक व तआला उसकी 40 दिन तक इबादत कबूल नहीं फरमाते, और जो बदन के अंदर इजाफा होगा उसको अल्लाह आग में जलाएंगे और वो गोश और वो जिस्म का हिस्सा आग के अंदर जलने का हकदार बनेगा। उसके बाद अल्लाह के नबी ने फरमाया कि अगर कोई आदमी हराम तरीके पे माल कमा रहा है तो हमें क्या होता है, हम देखते हैं कि भाई पहले ये एक नंबर का कारोबार करता था तो पैसा बड़ा कम था, इसके बाद साइकिल पे चलता था, लेकिन जब से इसने दो नंबर का काम शुरू किया है मोटरसाइकिल आ गई इसके पास में। पहले ये कभी किसी मस्जिद वाले को नहीं देता था, किसी मदरसे की मदद नहीं करता था, लेकिन जब से इसने दो नंबर का काम किया ये तो मस्जिदों में भी खूब दे रहा है, मदरसों में भी खूब दे रहा है, इसके तो मजे आ गए, जो गुना उधर हो रहा है ये मस्जिद मदरसे में देके उसको बख्शवा ले रहा है। तो बाद मरतबा आदमी के मुंह में राल आती है देख करके कि यार मैं भी कुछ ऐसे ही जुगाड़ शुरू कर दूं, मैं भी मस्जिद मदरसे में देता रहूंगा, थोड़ा अपना साइड का शौक भी पूरा होता रहेगा और मस्जिद मदरसे में दे करके गुनाह भी मुआफ होगा। सुनना मुसलमानों मेरे नबी का इरशाद, अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया कि जिस आदमी ने ज्यादा माल इकट्ठा किया हराम तरीके पे फिर अल्लाह के रास्ते में उसको सदका किया, अल्लाह तबारक व तआला उसके सदके को जर्रा बराबर कबूल नहीं फरमाएगा, बल्कि यहां तक फरमा लिया पैगंबर ने कि अगर किसी आदमी ने हराम माल से सदका किया और सवाब की उम्मीद कर ली तो सवाब मिलना तो बहुत दूर की बात। हजरते उलमाए किराम ने लिखा है ऐसे आदमी का ईमान भी खतरे में पड़ जाएगा, हराम माल अल्लाह के रास्ते में दे करके सवाब की उम्मीद लगा रहा है, ऐसे आदमी का ईमान खतरे के अंदर है, उसे अपने ईमान को सही करना चाहिए। इस कदर खतरनाक मामला है हराम का, और अल्लाह के नबी ने फरमाया अगर अल्लाह के रास्ते में देगा तो अल्लाह कबूल नहीं करेंगे, और अगर उसने अपने पास बचा के रखा तो ये बचा हुआ उसके लिए जहन्नम का ईंधन बनेगा और ये माल उसको जहन्नम में दाखिल करा देगा। मेरे मुसलमान भाइयों गौर करो, जायजा लो कि अगर जरा सभी हमारे आसपास हराम है तो हम और आप किस तरह से खतरनाक बात के अंदर मुब्तला हो रहे हैं, कैसे कैसे हमारे मुआशरे के अंदर हराम आ रहे हैं, कैसे कैसे अजबाब हमारे मुआशरे के अंदर हराम आने के बने हुए। आप गौर फरमाए, एक दो भाई हैं, एक का इंतकाल हो जाता है, जिसका इंतकाल हुआ उसके छोटे छोटे बच्चे, उनको बेचारों को नहीं पता कि जायदाद क्या होती है, पैसा क्या होता है, दूसरे भाई ने सारी जायदाद हजम कर ली, सारी जायदाद पे कब्जा कर लिया, सारी प्रॉपर्टी पे कब्जा कर लिया और उस मरने वाले की औलाद जो यतीम की सबको महरूम कर दी। कितने नमूने हमारे मुआशरे के अंदर मौजूद है, जायदादें दबा करके बैठे हुए। अल्लाह ने कुरान पाक के अंदर फरमाया अल्लज़ीना याकुलूना अमवाल अल्यतामा ज़ुल्मन, के जो यतीमों का माल खा रहे हैं, छोटे बच्चों के बड़े आदमी दुनिया से रुखसत हो गए, इन्होंने उन बच्चों के मालों को हड़प लिया, अपनी जायदादों के अंदर मिला लिया, ज़ुल्मन गलत तरीके पे, इन्नमा याकुलूना फी बुतूनिहिम नारा, ये माल नहीं खा रहे बल्कि अपने पेट में जहन्नम की आग इकट्ठी कर रहे। وَسَيَصْلَوْنَ سَعِيرًا, और अल्लाह के नबी ने फरमाया, अल्लाह ताला इरशाद फरमाते कि ये सारे के सारे लोग उठा करके जहन्नम में डाल दिए जाएंगे, जहन्नम में जाएंगे।
यतीमों का माल खाना बंद करें। हमारे मुआशरे के अंदर बहुत सारे नमूने जहां पे बच्चों को उनके हुकूक नहीं दिए जा रहे, इंतकाल होने के बाद में बच्चों के हुकूक जाय किए जा रहे, ये सब हराम माल है हमारे पास। हमारी औलादे, हमारे आगे तक की नस्लें इस बुरे अमल के अंदर मुब्तला रहेंगी और सबका वबाल उस आदमी के सर पड़ेगा जिसने वहां पे बुनियाद डाली है। इसलिए बचाने की कोशिश करनी चाहिए अपने आप। इसी तरह दूसरी जगह अजीब और गरीब बात इरशाद फरमाई, हमारे यहां पर अजीब निजाम चल रहा है। क्या होता है, मां और बाप में से किसी का इंतकाल हो गया, कोई एक आदमी दुनिया से रुखसत हो गया। अब दुनिया से जाने के बाद अब क्या होता है, हमारे यहां मां चली गई, बाप चला गया। अब मान लीजिए तीन लड़के और चार लड़की है और लड़कियों की शादी हो चुकी है, तो अब लड़के क्या करते हैं, भाई जो होते हैं लड़कियों के, कि ये तो हम लड़के लड़के आपस में बांट लेंगे, लड़कियों का तो हक हमने शादी करके अदा कर दिया। ये जुल्म है, हराम है। ये बात ज़हन नशीन फरमा लेना कि अगर किसी का इंतकाल हो, माँ का या बाप का इंतकाल हो जाए, शरीयत ने बाकायदा तौर पर लड़कों का हिस्सा अलग मुतय्यन फरमाया, लड़कियों का हिस्सा अलग मुतय्यन फरमाया, लड़कों के लिए अलग निजाम बनाया, लड़कियों के लिए अलग निजाम बनाया। ये भाई ये कहते कि हमने निकाह कर दिया, हमने उनका हक अदा कर दिया, ऐसे हजार भी निकाह कर लिया हक नहीं अदा होता जब तक कि जायदाद में बाज़ाब्ता हिस्सा नहीं दिया जाएगा। और जितने हजरात हजम करके बैठे और जितने लोगों ने अपनी बहनों के हक मारे या उनके बड़ों ने इस तरह से जायदादें जब्त की हुई है, वो सारी की सारे मकान, वो सारा का सारा रहना और उन मकानों में इबादत करना अल्लाह के यहाँ कोई कबूल नहीं होगी। उस मकान की इबादत अल्लाह को पसंद नहीं, उस मकान के अंदर रहना सहना अल्लाह को पसंद नहीं, उसमें रह करके आदमी कभी जन्नत का हकदार नहीं बन सकता। ये मुआशरे के अंदर चल रही है सारी की सारी चीजें। ये याद रखना कि खाली पांच टाइम की नमाज से हमें जन्नत नहीं मिल जाएगी, खाली तीस दिन के रोजे से जन्नत नहीं मिल जाएगी। अल्लाह ने पूरा निजाम बनाया है, जब तक कि नमाज और रोजा और इबादत के साथ में बंदों के हुकूक सही तौर पे ना अदा किए जाए, उस वक्त तक अल्लाह तबारक व तआला जन्नत का हकदार नहीं बनाया करता। अल्लाह ने कुरान पाक के अंदर फरमाया, अम हसिबतुम अन तदखुलुल जन्ना, कि तुम सोच रहे हो कि हम जन्नत में इतनी आसानी से चले जाएंगे। अल्लाह की जन्नत इतनी सस्ती है कि हर आदमी चला जाए, मनमानी जिंदगी गुजार ली, लोगों के पैसे हड़प लिए, जायदादें जब्त कर ली और आदमी जन्नती होने के ख्वाब देके फरमाए, जुनून की बात है, ऐसा कभी नहीं हो सकता। अल्लाह के यहाँ जर्रा जर्रे का हिसाब देना पड़ जाएगा। बहनों का हक दें, जो बहनों के हिस्से बनते हो हिसाब लगाएं और जो भी उनका हक बनता हो उनके हवाले कर दें। मैंने कई लोगों से कहा कि बहनों का हक दो, तो मालूम है क्या कहते हैं, हमने पूछ लिया बहन से कि बहन ले रही है नहीं ले रही, तो बहन ने मना कर दिया कि नहीं मुझे नहीं चाहिए, तो बहन ने माफ कर दिया, अब हमें कोई टेंशन नहीं। ये कौन सी माफी है? आपने जाकर के उसके मुंह पे कहा कि तुझे जायदाद में हिस्सा चाहिए, तो कौन बहन होगी जो कहेगी हाँ लाओ मुझे जायदाद में हिस्सा दो? औरत की जात में तो अल्लाह ने वैसे ही गैरत बहुत ज्यादा रखी है, वो कभी जबान से नहीं कह सकती कि लाओ जायदाद में मुझे हिस्सा दो। शरीयत ने कहा मुआफी जब होगी, जब उसका हिस्सा निकाल के उसके हाथ में ले जाकर के रख दो कि इतने पैसे बाप ने छोड़े थे तेरे लिए, इतने लाख रुपए तेरे हिस्से के अंदर आते, वो उनको अपने हाथ में ले ले और फिर उसके बाद खुशी से ला करके आपको हदिया दे दे कि नहीं भाई मुझे नहीं चाहिए आप ही रख लो। ये तो मुआफी है। और दूर दूर से पूछ लेना, जिसको आपकी जबान में कहा जाता है झूठे मुंह पूछ लेना, बिना वजह मालूम कर लिया बस कि तुझे जायदाद में से माल चाहिए, उसने मना कर दिया मुझे नहीं चाहिए, वह खुश हो जाते हैं कि मजा आ गया, हमारी बहनें बड़ी अच्छी है, तकसीम कर लो सारे के सारे आपस में और मजे करो।
یَأْكُلُونَ فِي بُطُونِهِمْ نَارًا. اللہ کے پیغمبر کا ارشاد آپ نے سنا کہ اگر 10 روپے میں 1 روپیہ بھی حرام ہے, اللہ جب تک وہ لباس بدن پہ عبادت قبول نہیں کرے گا, ایسے بلروں کی عبادتیں کہاں قبول ہو جائیں گی. اور پھر کہتے کہتے کہ ہمارے گھر میں چین نہیں ہے, ہمارے گھر میں سکون نہیں ہے. میرے پاس بہت سارے افراد آتے کہ مفتی صاحب ہم نے نمازیں پڑھ لی, ہم نے روزے رکھ لیے, ہم نے تسبیحات ہزار ہزار مرتبہ پوری کر لی, لیکن گھر میں سے بے چینی نہیں جا رہی, سکون نہیں آ رہا گھر کے اندر, ہر وقت ہر آدمی پریشان ہے. میں کہتا ہوں کہ ذرا جائزہ لو, جس مکان میں بیٹھ کر کے وظیفے پڑھ لو وہ مکان میں تمہارے علاوہ کسی کا حق تو نہیں, ساتھ چیک کر لو اس کو, جائزہ لے لو, دوسرے کا حق تو نہیں ہے. اگر ذرہ برابر دوسروں کا حق ہو اس کو ادا کریں, اور جب تک نہیں ادا کریں گے اللہ تبارک و تعالی ہرگز سکون نہیں عطا فرمائے گا, عبادتوں کو قبول نہیں فرمائے گا. کتنے بڑی بڑی یہ حرام چیزیں ہمارے معاشرے میں ہو رہی ہیں اور ہم اور آپ ان کو دینداری کے نام پہ کر رہے ہیں. سب کچھ کر کے بھی آدمی بہت بڑا حاجی بن کے رہتا ہے, اور ساری حرکتیں کر کے بھی وہ بہت بڑا جنت الفردوس کا اپنے آپ کو مالک سمجھتا ہے. حیرت اس بات کے اوپر کیسے کیسے حرام ہمارے پیٹ میں اور ہمارے لباس کے اوپر آ رہے ہیں. اسی طرح آپ غور فرمائیں کہ ہمارے معاشرے کے اندر اس وقت میں کتنے گھرانے ایسے کہ وہاں پر انہوں نے گھروں کے اندر میٹر لگا رکھے, لیکن جب رات ہوتی ہے تو جب دیکھتے ہیں کہ اب کوئی آنے کا خطرہ نہیں ہے تو باہر سے ایک چھوٹا سا تار تار کے اندر ڈال دیا اور گھر کے اندر اے سی اور کولر چلا کر کے سو رہے. یہ لائٹ کا چوری کرنا اور لائٹ کا حرام طریقے پہ استعمال کرنا یہ سب ناجائز اور حرام ہے. یہ مت سمجھنا کہ گورنمنٹ کا مال ہے, چاہے جتنا مار لو, گورنمنٹ کا مال ہمارے لیے حکم یہ جس طرح سے گورنمنٹ نے نظام بنایا ہے اسی طریقے سے اختیار کریں گے تو صحیح ہے, اگر غلط طریقہ اختیار کریں گے تو وہ بھی حرام مال میں داخل ہو جائے گا. لائٹ کی چوری عام ہے. ایک جگہ میرا جانا ہوا علاقے کے اندر, وہاں میں صبح کو نکل کے جا رہا, دیکھا وہاں تار ڈلے ہوئے. میں نے کہا یہ تو فلاں حاجی صاحب کا مکان ہے, یہ تار کیسے پڑا ہوا ہے؟ میں نے کہا ذرا بلانا اندر سے حضرت کو, تو اندر سے جواب آئے کہ حضرت چلے میں گئے ہوئے ہیں, چلے میں گئے ہیں. میں نے کہا 2 نمبر کی لائٹ لگا دی گھر میں اور چلے میں چلا گیا. چلے تو کیا ساری زندگی بھی جماعت میں بیٹھا رہے, اللہ کے یہاں کچھ کام میں آنا والا نہیں جب تک کہ حرام سے اپنے آپ کو نہیں بچائے. کوئی فرق نہیں پڑتا, اللہ کے یہاں معیار سب سے پہلے حلال حلال حلال. فرمایا یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا, پاکیزہ روزی کا استعمال کیا کرو, حلال روزی کا استعمال کیا کرو. جب تک حلال روزی کا استعمال نہیں ہوگا اللہ کے یہاں قبولیت نہیں عطا ہوگی. پیسے مار لیے لوگوں کے, یہاں پہ کسی سے 10,000 لیے, اس سے 2,000 لیے, اس سے 5,000 لیے. اب قرض والے آئے گھر پہ قرض لینے کے لیے, پتہ چلا حضرت عمرے پہ تشریف لے گئے, عمرے پہ چلے گئے, وہاں وہ بیت اللہ کا طواف کر رہے اور یہاں قرض والے اس کے گھر کا طواف کر رہے. لگاتار ہے ساری زندگی چکر بیت اللہ کے. یہ بات یاد رکھنا, ایک بڑے بزرگ کا جملہ ہے, فرمایا کہ بیت اللہ کے چکر لگانے سے اللہ ان چکروں کو معاف نہیں کرے گا جو پبلک کو تم نے لگوائے ہیں. لگاتے رہو بیت اللہ کے چکر. یاد رکھیں ہم اور آپ کہ ساری زندگی ایک بھی عمرہ نہ کریں اللہ کے یہاں پکڑ نہیں ہوگی, لیکن اگر ہم نے کسی کا 1 روپیہ بھی مار لیا اللہ کے یہاں حرام کھانے والوں کی لائن میں کھڑے کر دیے جائیں. عبادتوں کا معیار کیا بنا لیا ہم نے اور آپ نے؟ یہ باتیں بڑی ٹائٹ لگتی ہیں عوام کو کہ مفتی صاحب بہت سخت باتیں بتاتے ہیں, لیکن کیا کروں, کڑوی گولی یہ کھانی پڑے گی. اگر ہم نے اور آپ نے ان چیزوں کے اوپر دھیان نہ دیا تو ہماری عبادتیں سب ایک طرف اور حرام چیز ہمیں لے کر کے جہنم میں پہنچا دے گی.
अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम एक मर्तबा जंग से वापस हो रहे हैं, अल्लाह के नबी का खादिम जो पैगंबर का खादिम था वो हुजूर अलैहिस्सलाम की सवारी को तैयार कर रहा है हुजूर के बैठने के लिए। जब अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के बैठने का नंबर आया तो इत्तेफाक से दुश्मन की नजर पड़ गई और दुश्मन ने तीर मारा, वो तीर आकर के सीधा उसके लगाओ वही मर गया हुजूर का खादिम। सहाबा इकराम कहने लगे कितनी अच्छी मौत आई है, अल्लाह के रास्ते में मरा और अभी जंग से फारिग हुए, जो गुनाह थे अल्लाह ने वो भी बख्श दिए और अल्लाह के रास्ते में मरने की वजह से सीधा जन्नत में चला गया। हुजूर के कान में ये जुमला पड़ा, मेरे नबी ने बड़ा प्यारा जुमला फरमाया, सुनना सहारनपुर वालों कितना अजीब जुमला था उस वक्त हुजूर का। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम इसके जन्नती होने की खुशियां मना रहे हो, फरमाया खुदा की कसम मैं देख रहा हूँ कि अल्लाह इसे जहन्नम में पका रहा है। सहाबा ने पूछा हजरत वजह क्या है, फरमाया कि इसने माल गनीमत में से एक कुर्ता छुपा लिया था, अल्लाह ने सिर्फ एक कुर्ते की वजह से जहन्नम में डाल दिया, सिर्फ एक कुर्ते की वजह से। अल्लाह के नबी का खादिम है, पैगंबर की खिदमत करने वाला है और जंग के अंदर शिरकत की है, अल्लाह के रास्ते में मौत आई है, अल्लाह के नबी ने फरमाया मरते ही अल्लाह ने जहन्नम की आग में जलाया है, सिर्फ एक कुर्ता इसने हराम तरीके पे कमाया था और जिनके पूरे के पूरे बैंक अकाउंट और जिनके सारे बक्से और अटैचियां हराम लिबास और हराम पैसों से भरी पड़ी है, उनका क्या हशर अल्लाह के यहाँ पर होगा, हम और आप उसका अंदाजा लगा सकते हैं। सोचे उन बातों को, किसके लिए करके जा रहे हैं हम और आप, ये हम क्या नंद तैयार कर रहे हैं, क्या नतीजा हमारे और आपके सामने आने वाला है। ये बड़ी खतरनाक बातें, अगर हमने और आपने ना बचाया तो हमारी इबादतें हमें और आपको इन चीजों से नहीं बचा सकती और कियामत के मैदान में हक वाले आएंगे और अल्लाह सारी नेकियां उनको अता कर देगा, हम और आप खाली हाथ खड़े रह जाएंगे। अल्लाह के नबी ने फरमाया ये आदमी सबसे ज्यादा परेशान होगा जो मैदान महशर में हजारों नेकियां करके आएगा लेकिन बचेगी एक भी नेकी नहीं, सारी नेकियां तकसीम हो जाएंगी। रोड के ऊपर खड़े कोई सिंगाड़े बेचने वाला आ गया, क्या करते, जाकर के पूछते हैं भाई सिंगाड़े क्या हिसाब, वो बताता है 10 रुपए किलो, 20 रुपए किलो। अच्छा 10 रुपए किलो, अभी वो बता ही रहा होता है, एक सिंगाड़ा उठाया कट से काटा मुंह में डाल दिया। कभी सोचा कि ये सिंगाड़ा खाना हलाल है या हराम हमारे लिए, हराम गया ये पेट के अंदर। आप कहेंगे जी एक ही तो सिंगाड़ा खाया, एक ही तो खाया हमने, क्या आखिर बिगाड़ दिया। अरे आप गौर फरमाए कि अगर दिन में हर आदमी एक एक खाएगा उस गरीब के पूरे दिन के कितने सिंगाड़े बैठेंगे और उसका क्या नतीजा होगा, हम और आप कभी इसका नहीं अंदाजा करते। ये हराम गया हमारे पेट के अंदर, हमें और आपको एहसास भी नहीं हुआ और फिर हम कहते हैं अजी हम पाबंदी से नमाज पढ़ लें लेकिन नमाज में दिल नहीं लग रहा हमारा। तो नमाजों में क्यों नहीं दिल लग रहा, इसलिए कि पेट में हराम गया, मुंह के अंदर हराम गया, बदन के ऊपर हराम आया, इसलिए नमाजों के अंदर मजा नहीं आ रहा, बेचैनी पैदा हो गई, हर चीज का सुकून अल्लाह ने खत्म फरमा दिया। मूंगफलियों का जमाना आ रहा है, अब ठेले आएंगे, दुकानें लगेंगी, आप जाकर के बाद में खड़े होंगे, रेट बाद में मालूम करेंगे, जाने के बाद में मूंगफली उठा करके खाना पहले शुरू कर देते हैं। जनाब ये एक मूंगफली और एक सिंगाड़ा और एक मामूली सी चीज जो हमने बगैर इजाजत के खाई है, ये हराम है, इसका पेट के अंदर लेकर के जाना, इसकी वजह से बातिन में जुल्मत पैदा होगी, अल्लाह नूर को खत्म फरमाएगा, इबादत का सुकून खत्म हो जाएगा, हम और आप यही सोचते रहेंगे हमने तो कुछ भी नहीं किया, हमने तो किसी का भी माल नहीं मारा। कितने अफराद ऐसे हैं कि मोहल्ले के अंदर परचून की दुकानें, अब जाकर के कह दिया जरा 250 ग्राम शक्कर दे देना, 250 ग्राम लेकर के आ गए,
फिर कल को चले गए कि जरा 5 रुपए की पत्ती देने ना, 5 रुपए की पत्ती लेकर के आ गए। दुकानदार 10 और 15 रुपए के चक्कर में 20-20 बार तकाजा करता है लेकिन देने की तौफीक नहीं होती। ये 10 और 20 रुपए हमारे लिए हराम है और ये हमारे अंदर जाकर के नहुसत पैदा कर देंगे, जाय कर देंगे सारी चीजों को। ईमान का नूर खत्म हो जाएगा और बरकत ईमान की खत्म हो जाएंगी। ये जो हम और आप अपने पेट में गलत तरीके पे लेकर के जा रहे, कहां से हमने और आपने ये सारी चीजें निकाल ली और क्या हाल कर लिया हमने और आपने अपने मुआशरे का, और कैसी कैसी चीजें हराम तरीके पे हमारे यहां आ गई। अल्लाह रहम फरमाए। आगे चलिए, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, आखिरी वईद बता रहा हूं, आखिरी चीज हराम के ताल्लुक से। हुजूर अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते, अल्लाह के नबी का प्यारा इरशाद है, फरमाया कि जिस आदमी ने हराम माल सूद की शक्ल में इस्तेमाल किया, आजकल ये बहुत चल रहा है, जिन हजरात के पास में पैसे ज्यादा हैं वो उसको गरीबों को दे करके ज्यादा वसूल करते कि ठीक है तुम्हें 10,000 चाहिए ले लो, हर हफ्ते हमें तुम इतने देते रहना और इतने रुपए बढ़ा करके। और गरीब आदमी सोचता है मैं परेशान हाल हूं, मुझे अपनी छत सही करानी है, बरसात का मौसम है, ठंड आ रही है, ठंड के लिबास लेकर के आने, लाओ 10-20 हजार रुपए इस तरह से ले लूं, काम चला लूंगा। क्या फरमाया अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक के अंदर फरमाते, الذين ياكلون الربا لا يقومون الا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس। कितनी अजीब व गरीब आयत है। अल्लाह ने इरशाद फरमाया कि जिन लोगों ने सूद के तरीके के ऊपर पैसे खाए या सूद खिलाया, किसी भी तरह से शरीक हुए, फरमाया जब मैदान महशर के अंदर इनको उठाया जाएगा तो ऐसे उठेंगे जैसे दुनिया के अंदर वो आदमी होता है जिस पर भूत आ जाते हैं, वो जैसे बदहवास रहता है और हवास उसके उड़े हुए रहते हैं और बेचैन होता है, ऐसे ही वो आदमी अल्लाह के यहां उठेगा जो आदमी में सूदी कारोबार करता रहो। सूद पे पैसे देना या सूद के ऊपर पैसे लेना उसका अमल रहा होगा, अल्लाह शैतानों की तरह मैदान महशर के अंदर उठाएंगे। यतखब्बतुहु शैतानु मिनल मस, ये अल्लाह फरमा रहे कुरान पाक में। अगर कोई आदमी निफ्टी कहता तो हमारी आवाम बहुत जल्दी कह देती ये मौलवी बड़ी टाइट बातें करते हैं, यहाँ पे मेरा रब फरमा रहा है कि मैं उसे मैदान महशर में ऐसा उठाऊंगा जैसे भूत और शैतान सवार हो गए हो इस आदमी के ऊपर, इस तरह से बेचैन और बौखलाहट के अंदर बेचैन उठेगा अल्लाह के दरबार। कितना आम हो गया ये हमारे मुआशरे के अंदर। दूसरी जगह फरमाया अल्लाह तबारक व तआला ने, या अय्युहल्लज़ीन आमनु तक़ुल्लाहा व ज़रू मा बक़िया मिनर रिबा, अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं ईमान वालों अल्लाह से डरो और ये सूदी कारोबार छोड़ दो। फइन लम तफ़अलू, अगर तुमने ना छोड़ा, फ़अज़नु बिहर्बिन मिनल्लाहि व रसूली, तो मैं और मेरा रसूल तुमसे ऐलान जंग करते हैं। अल्लाह इरशाद फरमा रहे मैं और मेरा रसूल तुमसे ऐलान जंग करते हैं अगर तुमने सूदी कारोबार न छोड़ा। हम और आप जायजा ले के हमारा मुआशरा कितना इसके अंदर घिरा हुआ, और इसमें हम सबको मेहनत करनी पड़ेगी। जो हजरात लेने वाले या जो देने वाले उन्हें तो तौबा करने की जरूरत है ही। कितनी शादियां हमारे यहाँ हो रही है, आजकल मैं कहा करता हूं कि 100 से कम 20% तो शादियां ऐसी हैं जो सूद पे पैसा लेकर के की जा रही है। ये मैं बहुत एहतियात के साथ में कह रहा हूं 20%, वरना हो सकता है और भी आगे निकल गया हो मामला। सूदी कर्ज ले लेकर के शादियां हो रही हैं हमारे मुआशरे में।
अगर आपको पता लग जाए कि इस घर वालों ने सूद के ऊपर कर्जा लेकर के शादी की है, आप कदम ना रखें वहां पर जाकर के, ऐसी जगह पे जाना, ऐसी जगह पे कदम रखना, वहां का एक भी लुकमा खाना और उस दावत के अंदर शरीक होना सब नाजायज हो जाता है हमारे लिए, क्योंकि वो हराम पैसे से की जा रही है और जहां पे हराम आ गया वहां मुसलमान के लिए बिल्कुल इजाजत नहीं हो सकती। कदम ना रखें। आप कहेंगे अजी हमारी रिश्तेदारियां खत्म हो जाएंगी, आपको या तो अपनी रिश्तेदारियां निभानी है या अल्लाह से अपना रिश्ता निभाना है। एक तरफ हम अपना मामला कर लें, या तो अल्लाह से अपना ताल्लुक निभा लें या दुनिया वालों के ताल्लुकात को निभा लें। ध्यान रखा करें इन बातों का। कहीं भी अगर किसी ने सूदी मामला किया है, आपको पता है कि फुला आदमी ने सूद पे कर्जा दिया है या ये फुला आदमी सूद पे कर्जा लेता है, अगर वो आपकी कभी दावत करे साफ मना कर दे कि भाई तू सूद का कारोबार करता, मैं नहीं आना तेरे यहां पर, हम बड़े लिहाज वाले बनते नहीं जी, दिल टूट जाएगा उसका। अरे दिल टूटेगा टूटेगा, कम से कम तौफीक हो जाएगी उसको सुधरने की। एक आदमी, दो आदमी, दस आदमी जब मना करेंगे कि तेरी चाय नहीं पियेंगे इस वजह से कि तू हराम कारोबार करता है, तो अल्लाह ने चाहा उसका जमीर लानत करेगा कि यार तू कैसा काम कर रहा है कि लोग तेरी चाय भी पीना पसंद नहीं करते। हिम्मतें हमने बढ़ा रखी है कि जिसकी दावत आई सब में शिरकत कर ली, तो सूद लेने वाला भी उसको जुर्म नहीं समझ रहा। आप इसका बाइकाट करके देखें, अपने को दूर करके देखें, अल्लाह ताला फिर कैसी बरकतें पैदा करेगा और कैसे ये बुरी रस्म और तरीके मुआशरे से खत्म होंगे। हिम्मत की जरूरत है मुसलमानों, हिम्मत की, तवज्जो करने की। फरमाया अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने, हुजूर अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि पेट के अंदर एक लुकमा अगर सूद के माल का चला गया, फरमाया इसका जितना बड़ा गुनाह है अगर 36 मरतबा जिनाकारी कर लो तब भी इतना बड़ा गुनाह नहीं मिलेगा। 36 मरतबा जिनाकारी, 36 बार जिना करके भी आदमी इतना गुनाहगार नहीं हो रहा, अल्लाह के नबी ने फरमाया जितना एक लुकमा सूद का खा करके गुनाहगार हो रहा है, एक रुपया सूद का। हाल क्या हो रहा है हमारा और आपका, और हम इन हदीसों का जायजा लें कि क्या अंदाज है अल्लाह के पैगंबर का, किस तरह से हुजूर ने डराया हराम से। दूसरी हदीस पाक के अंदर मेरे नबी ने इरशाद फरमाया कि जिस आदमी ने अपने पेट के अंदर एक लुकमा सूद का दाखिल कर लिया, अल्लाह के नबी फरमाते कि इसका गुनाह इतना बड़ा है, इतना बड़ा है कि अगर ये आदमी अपनी मां के साथ जिना कर लेता तब भी इतना गुनाह ना मिलता जितना एक लुकमे के ऊपर गुनाह मिलेगा। हुजूर ने इरशाद फरमाया, ये किसी आलिम और मुफ्ती की बात नहीं है, अल्लाह के नबी इरशाद फरमा रहे हैं कि मां से जिना करना अल्लाह को इतना बुरा नहीं लगेगा जितना बुरा अल्लाह को सूद का एक लुकमा लगा करता है जो मुसलमान पेट के अंदर उतारता है। इसकी बुराई का अंदाजा करो, इसकी नहुसत का अंदाजा करें कि हम और आप, हमारे मुआशरे के अंदर कितने अफराद मुबतला है और हम खड़े नहीं होते उनके खिलाफ, हम उनको सुधारने की कोशिश नहीं करते। अगर एक लड़का नौजवान जिनाकारी कर ले और हमें और आपको पता लग जाए, हम उसकी पूरे मोहल्ले के अंदर बुराई करते फिरते हैं कि फुला ने जिना कर लिया। हुजूर फरमा रहे 36 बार भी जिना कर ले ये उस दर्जे पे नहीं पहुंचेगा जितना सूद और एक लुकमा खा करके गिर जाता है अल्लाह के सामने। सोचे हम और आप, अंदाजा करें, मुआशरे को बचाएं, हर एक को मेहनत करनी पड़ेगी, अपना जायजा लें, अपने रिश्तेदारों का जायजा लें, अपने मोहल्ले का जायजा लें। जो आदमी इसके अंदर मुब्तला हो, खुशी से, सख्ती से, नाराजगी से, जैसे भी हम और आप रोक सकते हो अल्लाह के वास्ते रोके, वरना तो खुद भी फंसेंगे और हमारे दोस्त अहबाब भी फंसेंगे और फिर अल्लाह के यहाँ क्या हशर होगा तसव्वुर भी नहीं कर सकते। अल्लाह, मेरे नबी ने फरमाया कि मैं मेराज की रात में जब जहन्नम पर से गुजरा हूं, हुजूर इरशाद फरमा रहे कि जब मेराज की रात
अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जब मैं मेराज की रात में जहन्नम पर से गुजरा तो क्या देखा। फरमाते हैं कि मैंने देखा कि जहन्नम के अंदर कुछ लोग पड़े हुए हैं। और कैसे? फरमाए उनके पेट बड़े बड़े घरों के बराबर हैं। एक आदमी का पेट जैसे बड़ा घर हुआ करता है, इतने बड़े बड़े पेट। और पेट के अंदर क्या है? हुजूर ने फरमाया मैंने देखा कि जहन्नम की आग में खौलाया जा रहा है उनको, और पेट के अंदर अल्लाह ने सांप बिच्छुओं को भर रखा है। पूरे पेट के अंदर सांप और बिच्छू है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने हजरत जिब्राइल को बुलाया, फरमाया जिब्राइल ये कौन लोग हैं इसके अंदर? अजीब जुमला, क्या जवाब दिया? हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, फरमाया हाउलाई आकिलतुर रिबा, ए पैगंबर ये आपकी उम्मत के सूदखोर लोग हैं, ये सूद खाने वाले हैं, ये सूद खिलाने वाले हैं। जिस आदमी को भी सूद खाने की खिलाने की आदत है, अल्लाह उसको जहन्नम के अंदर इतना बड़ा पेड़ बनाएगा, आग के अंदर उसको पकाएगा और पेट के अंदर सांप और बिच्छुओं को दाखिल करेगा, और इसी तरह से वो आदमी जहन्नम के अंदर पकता रहेगा। अल्लाह ने यह हशर फरमाया जहन्नम के अंदर हराम माल के इस्तेमाल करने वाले। तो बस ये है मेरी इस वक्त में आपके सामने मारूजात, और जो बात मुझे खास तौर से अपने मुसलमान भाइयों से अर्ज करनी थी, आप हजरात के सामने पेश करनी थी कि अपने पूरे मुआशरे का जायजा लीजिए, हम भी अपने आप को बचाएं, अपने ताल्लुक वालों को बचाएं, अपने मिलने वालों को बचाएं, यतीमों के हक यतीमों को दें, बहनों का हक बहनों को अदा करें, बीवियों के मेहर बाकी हैं बीवियों के मेहर अदा करने की कोशिश करें, उसके अलावा हराम माल से अपने आप को मुकम्मल तौर पे बचाएं, और अगर अल्लाह ना करे कोई सूदी मामला है हमारा उसको आज ही से खत्म करें। अगर अल्लाह ने चाहा हमने और आपने इन कामों का एहतमाम कर लिया तो अल्लाह तबारक व तआला हमारी हिफाजत फरमाएंगे, और अगर हमने और आपने इन बातों की तरफ तवज्जो ना की और किसी तरह दुनिया से रुखसत हो गए तो दुनिया की भी सारी मेहनतें खत्म, और आखिरत का जो आज है वो अल्लाह ने अलग से तैयार किया वो और हमारे सर पड़ेगा। इसलिए आज वक्त है, आज अहद करें इंशाअल्लाह कि हम सब अपने आप को और इंशाअल्लाह पूरे मोहल्ले को इस बुरी लानत से बचाने की कोशिश करेंगे। अरे मजबूत से इंशाअल्लाह कह लीजिए, कोशिश करेंगे। जब आदमी कोशिश करता है अल्लाह ताला आसान भी फरमा दिया करते हैं। हिम्मत बंदा मदद खुदा, जब बंदा कोशिश करता है अल्लाह ताला की मदद शामिल हाल हो जाया करती। तो जब तक बंदा हिम्मत ना करे अल्लाह की मदद कहां से आएगी? ये वालीले सोचे जो मैंने इस वक्त में आपके सामने अर्ज की है कि हुजूर कितने नाराज हैं, अल्लाह कितने नाराज हैं उस आदमी से जो जरा सा भी हराम इस्तेमाल कर रहा है। इसलिए सर से पैर तक घर और हमारा पेट, क्या हमारे पेट में जा रहा है, क्या हमारे लिबास में आ रहा है, किस जगह हम रह रहे हैं, सब हलाल होना चाहिए, चाहे हल्का दर्जे का हो कोई हर्ज की बात नहीं, लिबास बहुत महंगा ना हो कोई हर्ज की बात नहीं, मकान कच्चा हो कोई हर्ज की बात नहीं, हमारा खाना जरा हल्का हो कोई हर्ज की बात नहीं, लेकिन हराम नहीं होना चाहिए। हराम होना बहुत बड़े हर्ज की बात है, इससे हम खुद भी बर्बाद होंगे और हम तो क्या बर्बाद होंगे मेरे मुसलमान भाइयों, नस्लें तबाह हो जाती है, नस्लें बर्बाद हो जाती है। ये सूद और ये धोखा और हराम काम और हराम माल की आदत ये नस्लों को बर्बाद करके रख दिया करता है, बहुत बुरा अमल है। और शुरू में आपके सामने बात अर्ज कर दी थी कि अल्लाह ने हलाल रोजी का एहतमाम करने का सबसे पहले पैगंबरों को हुक्म दिया कि तुम हलाल रोजी खाओ फिर नेक काम करो। पता चला कि नेक काम भी बाद में, पहले हलाल रोजी का इंतजाम, हलाल रोजी की कोशिश है। एक नौजवान मेरे पास आकर के पूछता है कि मुफ्ती साहब मेरा काम सेट नहीं है, कारोबार नहीं चल रहा, उधर मेरी तरतीब का वक्त आ गया जमात का, अब मैं या तो जमात में जाऊं और या फिलहाल अपने कारोबार को सेट करूं। मैंने कहा देख भाई
अगर हराम में मुबतला होने का खतरा है तो अल्लाह के वास्ते पहले अपने हलाल रोजी का इंतजाम कर ले, फिर उसके बाद जमात में चले जा। क्योंकि जमात की मेहनत भी जब ही अल्लाह कबूल फरमाएंगे जब हलाल होगा हमारे साथ में। अगर अल्लाह न करे हराम लगा हुआ है कहां से कबूल हो जाएगा वक्त हमारा। सारी इबादतें अल्लाह जब ही कबूल फरमाएंगे, आपने सुना ना वो अल्लाह के नबी का खादिम था, जंग में शिरकत की लेकिन एक कुर्ता हराम तरीके पर आ गया, अल्लाह ने सारी इबादतें एक तरफ डाली और जहन्नम में दाखिल फरमा दिया। तो पता चला कि हराम बड़ा खतरनाक है, इसलिए खूब कोशिश करें, मजबूती के साथ में खड़े हो। अगर कहीं भी हमें पता लगे इस बुरी चीज को अपने मुआशरे से खत्म करें। अल्लाह मेरे लिए और आपके लिए इन तमाम बातों के ऊपर अमल करना आसान फरमाए। बातें बहुत ज्यादा थी लेकिन सिर्फ एक चीज आपके सामने अर्ज कर दी, वरना कभी आपसे आज पहली मुलाकात है, आप पहली मुलाकात में घबरा जाए कि ये मौलवी साहब तो वक्त बहुत लेते हैं। इसलिए टेंशन नहीं दूंगा आपको, एक बात बात बता करके बात खत्म। इंशाल्लाह फिर कभी मौका लगा। पहली चीज आज ये बताइए कि हलाल रोजी खानी चाहिए, फिर आगे अल्लाह ने फरमाया कि नेक अमल इसकी बरकत से आसान हो जाएंगे। तो नेक अमल क्या है, कभी मौका लगेगा इंशाल्लाह अर्ज करेंगे। अल्लाह अमल की तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। दुआ फरमा। الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين। या अल्लाह हम सब के ऊपर अपना खास फजल शामिल फरमा। या अल्लाह आप बड़े अरहमुर रहीमीन हैं। या अल्लाह आपने करोड़ों नेमतें बगैर मांगे अता फरमाई हैं। अल्लाह एक नेमत कभी हम शुक्र अदा नहीं कर सकते। या अल्लाह जहां इतनी सारी नेमतें अता फरमाई हैं, हमारी दरख्वास्त है कि हम सब की मगफिरत भी फरमा दे। या अल्लाह हमारे गुनाहों को मुआफ फरमा। या अल्लाह छोटे बड़ी गलतियों को दरगुजर फरमा। या अल्लाह हर तरह से गुनाहों से बचने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह हमारे गुनाहों से बचने के इरादे भी कमजोर हैं, अल्लाह उन्हें पक्का फरमा। या अल्लाह गुनाहों से बचना आसान फरमा। या अल्लाह पूरे मुआशरे को और खास तौर से जो हजरात यहाँ पे बैठे हुए इन तमाम लोगों को और इस इलाके और महल्ले को हराम रोजी से बचा ले। या अल्लाह सबको हलाल अता फरमा। या अल्लाह हलाल खाना अता फरमा। या अल्लाह हलाल लिबास अता फरमा। हलाल मकान अता फरमा। या अल्लाह सबके हुकूक दुनिया में अदा करने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह आखिरत की पकड़ से पूरे मुआशरे की हिफाजत फरमा। या अल्लाह जो लोग हराम में मुबतला है और वो आज एहसास कर रहे हैं, तौबा का इरादा कर रहे हैं, अल्लाह उनके लिए इसको छोड़ना आसान फरमा। या अल्लाह जो लोग अभी इन कामों में मुबतला नहीं है और हराम से बचे हुए, या अल्लाह उन्हें आगे मरते दम तक इसी तरह हराम से बचते रहने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह हमारे ऊपर हलाल के दरवाजे खोल दे। या अल्लाह हलाल के दरवाजे खोल दे। या अल्लाह हराम के सारे दरवाजे बंद फरमा। या अल्लाह हराम के दरवाजे बंद फरमा। या अल्लाह हमारे सामने हराम आता है तो हम अपने आप को रोक नहीं पाते। या अल्लाह हमें हराम के सामने जाने से महफूज फरमा। या अल्लाह हराम काम के करीब भी जाने से हिफाजत फरमा। या अल्लाह हम सब के जन्नत में दाखिल होने के फैसले फरमा। या अल्लाह जहन्नम से आजादी अता फरमा। या अल्लाह जो टूटी फूटी इबादतें हम कर रहे हैं, मेरे मौला उन्हें कबूल फरमा। या अल्लाह ये आपकी शाया निशान अगरचे नहीं है लेकिन अल्लाह जैसी भी है हमने कर ली है, इन्हें कबूल फरमा ले। या अल्लाह हमारे यहाँ जमा होने और बैठने को कबूल फरमा। हमने जो मांगा है वो भी अता फरमा, जो मांगने से रह गए वो भी अता फरमा। इतने सारे लोग अल्लाह आपके सामने अपनी बहुत सारी जरूरियात लेके बैठे हैं। अल्लाह आप सबके दिलों को जानते हैं, आपको पता है किसकी क्या जरूरत है। मेरे अल्लाह आप सब
کی ضروریات کو پوری فرما, یا اللہ سب کی تمام حاجات کی تکمیل فرما. اللہ صرف آپ ہی کا در ہمارے پاس ہے, ہم نہ کسی مزار پہ جاتے, نہ کہیں سر جھکاتے, نہ کہیں ہاتھ پھیلاتے, اللہ صرف آپ کے سامنے ہاتھ پھیلائے ہیں. اللہ ہم سب کو نواز دے, دین اور دنیا کی کامیابیاں عطا فرما, ہم نے جو مانگا ہے وہ بھی عطا فرما, جو رہ گیا ہے وہ بھی عطا فرما. ہماری ان تمام دعاؤں کو ہمارے آقا محبوب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ طفیل میں قبول فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلى آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. آمین یا رب العالمین.